इसका ये खोलते हैं तो पर देखें, हाँ फिल्टर लगा तो हुआ है, लग रहा है काट के फिल्टर लगाया गया है। देखें एक बार क्या है मामला। ये काट के जुगाड़ होता है, ये परमानेंट नहीं है। ये देखो काटा गया है ये, और हाँ फिल्टर तो है। चलो देखें फिल्टर की कंडीशन क्या है, हैं? वो आ जा भाई, आ तो गया। अरे भाई साहब हगार हुआ है इस पे, तो वह चूहों का हगा हुआ है भाई। अरे भैया ये तो फिल्टर भर रहा है एकदम हगास हगास से चूहों की। इसमें हवा कैसे पास होती होगी और बदबू आती होगी वो अलग। अरे बाबा, ब्लोअर का क्या हाल है। फ्लैप ये होते हैं जी फ्लैप, ये और मुझे जहाँ तक लग रहा है फ्लैप तो सही काम कर रहे हैं, फ्लैप तो सही काम कर रहे हैं जी। ये देखो फ्लैप तो बढ़िया काम कर रहे हैं, है ना। हाँ फ्लैप तो बढ़िया काम कर रहे हैं। अब ब्लोअर मोटर खोलते हैं इसकी, ये नीचे वाली उल्टा गया। ये पहले कपलर निकाल, ये कपलर बाद में निकाल, बड़ा डिफिकल्ट होता है इसको खोलना ब्लोअर को, क्योंकि नीचे छोटे छोटे पेच होते हैं इसके। पूरा भैया खुल तो गया, पत्ते पत्ते हैं इसमें, तो पत्ते और टेप हैं, पत्ते भरे हुए हैं, टेप भरी हुई है, और ये तो महागंदा हो रहा है जी। ओहो बाल भी है, साफ करेंगे। चलो कोई नहीं। सर ब्लोअर निकाल लिया, गंदा तो है ब्लोअर, पत्ते वत्ते और टेप भी फंसी पड़ी है, मगर इतना भी गंदा नहीं है। लेकिन मेरा दिमाग ख़राब इस फिल्टर को देख के हो गया कि सारी लाइनें जो है ना चूहों की गंदगी से भरी हुई हैं इसकी। ये बड़ी चिंता वाली बात है। देखिए सारी लाइनें चूहों की गंदगी से भरी हुई है भाई साहब।